everyone, welcome back to my YouTube channel. Welcome back to Jyoti Verma. I hope you all are doing absolutely great and staying absolutely safe at home, because that is the most important at this time. Guys, today we are going to deal with the English lesson. So we have already dealt with the first chapter of your honeycomb book. That was the three questions. If you haven't watched the video yet, you can go ahead and watch that out. The second chapter that we are going to deal of honeycomb is a gift of chapels. So this is a very beautiful chapter. I'll recommend you to stay till the end, and I'll recommend you to sit with your NCERT, either PDF or textbook, or if you do not have any of these two, I always have that for you people. So what I'll do is I'll keep showing you the NCERT PDF that I have, and we'll study directly from our NCERT and using our presentation. For lecture PDF, you can go ahead and join me on Telegram. So welcome everyone. So today we are going to work together and do our best to learn as much as we can. Respect and support each other through all the challenges. Let's do this. So for all the study material that you require, please go ahead and join me on Telegram. So the link is in the description box. What you have to do is first download the Telegram app. This is the logo, and then go ahead and join me on Telegram. My lectures premiere if my lecture is premiering at 8 p.m. so you get the lecture PDF at 8:35. So you're getting the lecture PDF of all the lectures that I take on this channel. Okay, now guys, in the last session I said that I'm going to tell you this in the next session, the answer of the question, and the answer was in the page number 32. So if you are with your NCERT, go ahead and be with your NCERT, because on page number 32 you get this answer. So question was about an ostrich burying its head in the sand so that it can escape from predators. Yes, from its enemies actually. So no, what the stalwart does on sensing danger from far to lie flat on the ground with its long neck almost horizontal. The enemy may not spot the ostrich in this position from a distance, and it may be mistaken for a shrub or a bush. So what does it do is, this is a very, ostrich is a very tall bird, like, so when it senses, when it feels like there's something dangerous about to happen, it, you know, it lies flat on the ground with its long neck, which is almost horizontal. Means vertical means this way, horizontal means this way. So it's trying to put its neck almost horizontal so that it, the enemy or the danger cannot spot the ostrich, and the predator mistakes the ostrich as a shrub or a bush and ignores it. So this is what exactly happens. Okay, now without any further ado, let's get started. So this is the section before you read in your NCERT textbook. The before you read section is very important to read. So before you read section, NCERT ka jo hai wo main aapko read karungi. But this is a question that I have asked. Have you ever kept any stray animal at your home secretly? मतलब कोई भी stray का animal. This is related to chapter only people. So listen me very carefully. कभी भी आपने कोई stray animal, जो stray animal को अपने घर पे रखा है secretly, मतलब your parents aren't aware, maybe your grandfather, grandmother is not aware, maybe your siblings are only aware of the animal, be it a cat, be it a dog. Have you ever kept any stray animal who live on road, who aren't pet to someone? Have you ever kept these type of animals at your home secretly? So when it comes to me, no, I haven't ever done this, neither I want to, because I have fear of animals. Even I have fear of stray animals a lot. I'm scared of them. It's not just about stray animals, I'm even scared of domestic animals. Whenever I go to someone's home, or if she is having a pet dog or a cat, I stay away from them, because I always feel so scared of them. But yeah, once we start living with people or living with things, we get adapted. So 2 to 3 days I live with at that home where there is a pet dog or a cat, I get adapted, and then I'm no more that scared. So yeah. Have you ever, second question is that, have you ever given something to beggars when they which they extremely needed? So beggars, the clothes, like, it has happened with me, the old clothes, blankets, we give them to beggars, right, so that we can help them a bit with those things which we do not actually need. So yes, I have done this. Have you ever done this? So do let me know in the comment section of this video below.
Now guys, let's begin with the before you read section. So here in this before you read section, which is in your NCERT, where is it? Let me show it to you. So it's here, look, it's here. So Mirudu is a young girl growing up in Madras. This is the before you read section out from your NCERT directly. So read this section, I'm reading it out from the presentation. So Mirudu is a young girl growing up in Madras. Madras is now known as Chennai. Madras ko, what do we call? Madras ko now we call as Chennai, being Chennai, theek hai? So Madras is no more Madras, its new name is Chennai. So it was before known as Madras, theek hai? So Mirudu, the name of the girl, a young girl who is living in Madras, who has been brought up in Madras, is Mirudu. So she is living in Madras, okay, with Tapi. Tapi is the name of her grandmother, probably, yes. So Tapi is the name of her grandmother, and Thatha is the name of her grandfather, maybe, or yes. The Thatha is the name of her grandfather. One afternoon, Tapi takes her to her aunt Rukumani's house to meet her cousins. So Tapi, who is her grandmother, takes her to her aunt, the auntie. ठीक है, auntie हमारी भी auntie होती है ना. तो जब result आता है, they call us, the aunties, you know, they call us. कितना आया आपकी बच्ची का? कितना आया आपके बच्चे का? तो that is, तो वही वाली aunties. So Tapi, her grandmother, who is Tapi? Tapi is grandmother of Mirudu. Mirudu is a young girl growing up, who has been grown up in Madras. So Mirudu, so what does Tapi do is Tapi takes Mirudu to her auntie whose name is Rukumani. Rukumani, है ना, we usually get to, you know, look at these type of names of people belonging to the southern part of the India, to basically Chennai, to meet her cousins Lalli, Ravi and Meena. So she was having three cousins, ठीक है, आपके Rukumani के जो बच्चे हो गए, Lalli, Ravi and Meena. So these were the three. So Lalli जो cousin थी, she was learning music. Ravi जो था, he was an intelligent yet a very different type of boy, बहुत अलग तरीका, मतलब अलग मिजाज का लड़का था. एंड देन Meena, सो अपनी कज़िन से मिलाने उसको कहाँ, आंटी के पास ले जाती हैं हर ग्रैंड मदर हु इज Tapi. नाउ फर्स्ट वी आर गोइंग टू डील विद द पार्ट वन ऑफ द स्टोरी. नाउ व्हाट डू आई मीन बाय पार्ट वन? सो लिख, दिस इज द स्टोरी बाय योर एनसीईआरटी. सो दिस इज द स्टोरी. सो आफ्टर द स्टोरी लुक हियर, यहाँ पे आपका कॉम्प्रिहेंशन चेक होता है, यहाँ पे पार्ट टू स्टार्ट होता है. तो पार्ट टू वी आर इन डीलिंग, व्हाट आर वी डीलिंग इज द पार्ट वन ऑफ द स्टोरी. व्हेन आई से पार्ट वन, दिस पार्ट, यस, वी आर डीलिंग विद दिस पार्ट. ठीक है, ये पार्ट वन है, तो यार वी आर डीलिंग विद दिस पार्ट ओनली. सो पार्ट वन ऑफ द स्टोरी गोज समथिंग लाइक दिस. सो पार्ट वन में सबसे पहले क्या हो रहा है कि जो Mirudu है वो जाती है Ravi एंड Meena के पास, Ravi, Meena एंड Lalli के पास, हु आर Lalli, हु आर कजन्स ऑफ Mirudu. तो शी गोज़ टू हर आंट्स हाउस विद हर ग्रैंड मदर Tapi, एंड हर आंट्स नेम इज़ Rukumani. सो व्हेन शी गोज़, उसको एक कैट मिलती है. तो Ravi टेक्स हर टू अ कैट. तो कैट के बारे में बताता है Ravi, उसको पूरी हिस्ट्री बताता है कैट, उसके ब्रीड के बारे में. एंड देन अचानक से एक आवाज़ आती है, यू नो दे हियर अ वॉइस, लाइक बहुत ज़्यादा स्क्रीचिंग सी आवाज़ होती है ना, मतलब दिमाग ख़राब कर दे, ऐसी आवाज़ आती है जो कि कैट का भी दिमाग ख़राब कर देती है. एंड वो आवाज़ कोई और नहीं, Lalli निकाल रही होती है अपनी वायलिन से, बिकॉज शी वॉज लर्निंग म्यूजिक एंड अभी तक उसने सीखा नहीं था ढंग से. सो दिस वॉज द वर्स्ट शी वॉज एबल टू डू. ठीक है, नाउ अब ये तो एक थी समरी, अब इसको पूरा डील करते हैं. तो एक्चुअली Ravi एंड Meena वर विजिटेड बाई Mirudu. Mirudu वॉज, जो Mirudu थी, एक्चुअली शी वॉज अ, यू नो, यंग गर्ल वॉज ग्रोन अप इन चेन्नई और मद्रास. तो जब Mirudu घर घुसी तो Ravi ने बोला कम इन. तो शी वॉज लाइक ओके आई एम कमिंग इन, बट लेट मी लीव द स्लीपर्स आउट साइड. स्लीपर्स तो मैं खोल के आऊँ. तो उसने गेट के पास ही स्लीपर्स, शी लेफ्ट हर स्लीपर्स नियर द गेट ओनली. ठीक है, जो कि एंड विद अ पेयर ऑफ स्लीपर्स विच इज़ ओल्ड एंड वेरी. विद अ पेयर ऑफ स्लीपर्स मतलब उसने अपना चप्पल खोला, लेकिन उसी के बाजू में, उस बाजू में मेरे से उसी के साइड में, ठीक है, उसी के बगल में एक ऐसे भी स्लीपर्स थे जो कि काफ़ी ओल्ड थे. लाइक आई शो इट यू हियर, यस, वेट, लेट मी टेक ऑफ माय स्लीपर्स, प्रोटेस्टेड Mirudu. शी सेट देम आउट नीटली अ पेयर ऑफ लार्ज बैक वंस. ठीक है, दिस वॉज हर्स. सो दोज वर ग्रे एक्चुअली विद डस्ट. तो देर वॉज, यू नो, देर वॉज अ पेयर ऑफ लार्ज ब्लैक, लार्ज ब्लैक चप्पल्स, और लेट्स से और चप्पल और स्लीपर्स और शूज. सो इट वॉज ग्रे एक्चुअली. ग्रे, वाई वॉज इट ग्रे? इट वॉज ग्रे बिकॉज ऑफ ऑल द डस्ट. ठीक है, इट वॉज ग्रे बिकॉज ऑफ ऑल द डस्ट ऑन इट. सो या इट हैड टर्न ग्रे ड्यू टू दैट पर्टिकुलर रीजन. एंड नेक्स्ट इज यू कुड सी द क्लियर मार्क ऑफ एवरी टू ऑन द फ्रंट पार्ट ऑफ इट स्लीपर. मतलब
टोज के मार्क दिख रहे थे लिटरली. वो इतना ज़्यादा ओल्ड था, इतना ज़्यादा वो मतलब इट वॉज दैट ओल्ड. एंड या यू कैन टेक दिस द मार्क्स फॉर द टू बिग टोज वर लॉन्ग एंड स्क्राउनी. मीनिंग ऑफ स्क्राउनी इज बींग वेरी थिन और स्किनी. ठीक है, स्किनी लाइक आई एम स्किनी, आई एम अ स्किनी पर्सन, राइट, आई एम नॉट फैट और समथिंग लाइक दैट. तो मतलब ये स्क्रॉनी मीन्स इट वॉज सजेस्टिंग दैट समवन वॉज हैविंग स्किनी टोज एंड समवन हैविंग स्किनी टोज वॉज वेयरिंग दीज शूज और स्लीपर्स. सो मृदु ने इसमें ज़्यादा अटेंशन नहीं दिया और शी डिडंट गेट टाइम टू गिव अटेंशन बिकॉज फिर रवि ने उसको खींचा घर के अंदर एंड ही टुक इट हर टू द बैकयार्ड लेके गया. ठीक है, तो चलिए अब प्रेजेंटेशन पे आते हैं. तो ही टुक हर टू द बैकयार्ड. सो जब वो बैकयार्ड में जाता है तो बिहाइंड अ थिक बिटर बेरी बुश सेट अ किटन. तो बुश के पीछे ही किटन थी, शी वॉज उसके आगे कोकोनट शेल था. कोकोनट शेल के अंदर क्या रखा हुआ होता था, मिल्क. ठीक है, मिल्क सो दैट दे कैन फीड द कैट. तो इन अ टॉर्न फुटबॉल स्लीपिंग, तो ये जो था ना, देर वॉज अ टॉर्न फुटबॉल. विल आई शो यू द पिक्चर. यहाँ पे हियर वी ऑल्सो हैव अ पिक्चर. सो दिस इज अ पिक्चर, लुक. सो यहाँ पे देर इज अ कैट स्लीपिंग एंड दिस इज अ फुटबॉल, टॉर्न फुटबॉल. एंड हियर इज अ कोकोनट, शी इज ड्रिंकिंग मिल्क फ्रॉम इट. एंड दिस इज मृदु, मृदु मीना एंड रवि. ठीक है, तो रवि उसको उसके पास ले जाता है. यू टेल दैट यू हैव सीक्रेटली कैप्ट किटन. ठीक है, डू यू गाइस रिमेंबर मी आस्किंग यू अ क्वेश्चन हियर इन दिस सेक्शन दैट हैव यू एवर कैप्ट एनी एनिमल सीक्रेटली एट योर होम. सो द सेम इज हियर एज वेल. दे वर कीपिंग द किटन. किटन इज द चाइल्ड ऑफ अ कैट. दे वर कीपिंग द किटन सीक्रेटली. हर द ग्रैंड मदर ऑफ रवि वॉजंट अवेयर ऑफ अ किटन who is feeding or who's living at their home. And yes, he added it was difficult for him to manage milk for Mahendran the kitten. So let's read it out from the NCRT. So the name of the kitten was actually Mahendran. So why was his name Mahendran? Actually Mridu wondered, like Mridu was quite surprised by the name Mahendran because it was not a name dedicated to pets. For pets we keep name like Tommy, we keep named like Tommy, Tiger, etc. For dogs especially, and for kitten we keep like Kitty and something like that. So these were names we keep for pets. But Mahendran was a realistic name, not dedicated to a pet. So Mridu was quite surprised. So then Ravi started to tell her the entire history. He was a boy reading history too much. So side effects of reading so much history. So the side effects goes here that you keep names like this here. Like यहाँ पर जैसा name दिख रहा है वैसे names आप रख देते हो अपने dogs वगैरह के. Not always happens. So यहाँ पर देखो मीना, इट्स अ सीक्रेट. वो बताती यहाँ पे वो बताता है रवि सेज दैट इट्स अ सीक्रेट. अम्मा सेज पार्टी विल लिव. गाइज एक्चुअली आई वॉज रीडिंग दिस एनसीईआरटी. आई हैव रीड दिस एनसीईआरटी ट्वाइस फॉर यू पीपल सो दैट आई कैन एक्सप्लेन इट टू यू बेटर. एंड दैट्स द रीज़न why you can see some highlights and linings here. I'm sorry for that. Wait. Yes. So Amma says party will leave for our Padu Mama's house. So what is the meaning of party? Party means Dadi. So I have written Dadi here. Don't concentrate here anyway. Okay, don't anyway concentrate here. I have written in another language. Oh, why am I not able to write? Yes, Dadi. Hindi mein, theek hai. So actually I have written this in Gujarati because Hindi mein you have to put a line over things and thoda sa tough ho jata hai. But I feel lazy writing in Hindi, basically tough nahi hota hai. To Paddu Mama's house. So Amma says party will leave for our Paddu Mama's house if she knows we have a cat. To Amma bolti hai ke party jo hai na, party is grandmother. Tamil mein grandmother ko party bolte hai. Theek hai, तमिल में ग्रैंड मदर को पाती बोलते हैं. तो मम्मी बोलती है कि पाती हमें हमारे पद्दू मामा के घर चली जाएगी अगर उनको पता चलेगा हमारे पास एक कैट है, इसलिए वो छुपा के रखते हैं. पद्दू, व्हाट इज पद्दू? पद्दू मीन्स ग्रैंड फादर, इफ आई एम नॉट रॉन्ग. एक सेकंड देख लेते हैं यहाँ पे, वेयर डज इट गो? यस, आई थिंक इट्स पद्दू ओनली. फॉर पद्दू मीन्स दादा. यस, आई हैव रिटन ऑल्सो हियर. सो इधर मत ध्यान दो, यहाँ ध्यान दो. पद्दू मीन्स दादा. सो मामाज हाउस इफ शी नोज वी हैव अ कैट. People are always telling us. अब रवि बोलता है कि लोग तो हमें हमेशा करते हैं कि वी काइंड टू एनिमल्स, वी काइंड टू एनिमल्स, घंटा वी काइंड टू एनिमल्स. जब हम लोग को घर लाते हैं, स्टेज को लाते हैं, दे से दैट प्लीज डोंट ब्रिंग दैट डर्टी क्रीचर हियर, वी डोंट नॉट वॉन्ट इट टू लिव विद हियर. एंड दिस इज द एक्सट्रीम ट्रू थिंग दैट रवि हैज सेड. आई रियली अप्रिशिएट हिज वर्ड्स बिकॉज पीपल ऑलवेज से दैट वी काइंड टू एनिमल्स, बट देर आर मेनी स्टे डॉग्स, देर आर मेनी स्टे कैट्स
other means take cows, buffaloes, pigs as well. What to say about animals? But there are many stray animals who are roaming here and there on the road, and we can't bring those our hounds because people say that they are dirty. You shouldn't bring them here. They are dirty because they live on street, because they live on road, and that is the reason why they are dirty. So people say that we should be kind, but actually they only stop us being kind for these creatures. So then, जो आपका जो रवि है वो मृदु को बताता है कि इट इज़ वेरी हार्ड फॉर मी टू फीड द किटन. बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाता है मिल्क उसको देना. क्यों? क्योंकि एक बार मैं मिल्क ला रहा था, अम्मा ने देख लिया. अम्मा बोलती है कि तो जो मेरी दादी माँ है उन्होंने देख लिया, एंड शी सेज आस्क मी दैट वेर आर यू टेकिंग दिस मिल्क. तो अब रवि बोलता है कि आई एम टेकिंग दिस मिल्क बिकॉज आई एम वेरी हंग्री, आई वॉन्ट टू ड्रिंक दिस. फिर दादी उसके सामने खड़ी हो गई कि यू ड्रिंक, आई एम सीइंग. अब उसको पीना पड़ा, तो दादी को दिखाने के लिए, ताकि दादी को शक ना हो, ही हैड टू ड्रिंक मोस्ट ऑफ द मिल्क. और फिर उसने पिया, एंड देन उसने मोस्ट ऑफ द मिल्क पिया जस्ट बिकॉज, और थोड़ा सा अंदर रह लिया. तो दादी ने बोला मुझे ग्लास दे दो, मैं धो दूँगी. आई वॉन्ट द टम्बलर बिकॉज आई वॉन्ट टू वॉश इट. सो देन रवि सेज दैट नो नो, आई डोंट वॉन्ट यू टू बी इन ट्रबल बिकॉज ऑफ मी, आई वॉश इट माई सेल्फ ना, आई हैव ग्रोन अप. हम लोग भी कभी कभी बोलते हैं नहीं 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 मम्मी, मैं खुद धो लूँगा, मैं बहुत बड़ा होगा, मैं बड़ी हो गई हूँ. सो द सेम वे दैट आई डोंट वॉन्ट यू बी इन ट्रबल, सो आई वॉश इट माई सेल्फ. ऐसा कौन बोलता है? रवि बोलता है टू हिज ग्रैंड मदर. सो ग्रैंड मदर लाइक ओके यू डू इट. सो व्हाट डज ही डू इट? फटाफट से बैकयार्ड में जाता है और कोकोनट शेल देखो यहाँ पे क्या मैं बता रही हूँ. कोकोनट शेल दो यहाँ पे देखो, ये कोकोनट शेल होता है. आई इरेज द सेक्शन सो दैट यू गाइस कैन सी व्हाट आई एम ट्राइंग यू टू शो. तो देखो यहाँ पे यस, इफ यू गाइस कैन लुक हियर, दिस हैज टर्न एक्सट्रीमली लार्ज. यस, तो आप देख रहे हो यहाँ पे कोकोनट शेल है, यहाँ पे एक कोकोनट शेल है जिसके अंदर दूध रखा है और ये किटन पी रही है उसको. तो यही कोकोनट शेल जो होता है ना, इसमें वो लाके फटाफट से दूध रख देता है ताकि वो कैट पी सके, एंड फिर फटाफट से किचन में जाके अपने ग्लास को वॉश करता है. ठीक है, तो इट्स वेरी डिफिकल्ट फॉर यू नो प्रोवाइडिंग हिम मिल्क, प्रोवाइडिंग मिल्क फॉर महेंद्रन. तो महेंद्रन जो नाम है वो बोलते हैं मृदु सेज व्हाट? महेंद्रन. तो फिर वो बोलता है महेंद्र इज द नेम ऑफ माई किटन. ठीक है, इसका नाम महेंद्रन है, एंड वो पूरा नाम बताता है. वेट, आई शो यू द इंटायर सेक्शन फ्रॉम योर एनसीईआरटी एज वेल. सो यस, मृदु वॉज इम्प्रेस्ड, इट वॉज अ रियल नेम, इट नॉट जस्ट अ क्यूट किट्टी कैट नेम. तो ये मैंने अभी आपको एक्सप्लेन किया था एक्चुअली. तो फिर वो जो रवि है ना, वो बोलता है एक्चुअली इसका नाम महेंद्रन नहीं है, इज फुल नेम इज महेंद्र वर्मा पल्लवा पुनई. और वो बताते हैं कि इसका पूरा नेम है महेंद्र वर्मा पल्लवा पुनई. ओ माई गॉड, इतना लंबा नेम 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 नेम. तो महेंद्र वर्मा पल्लवा पुनई वॉज द नेम ऑफ द किटन, दैट इज नॉट एट ऑल अ क्यूट किटी नेम, क्यूटी कैट नेम. तो वो बोलता है कि तुम इसे शॉर्ट में एम पी पुनई भी बुला सकते हैं. एम पी पुनई हाउ? एम फॉर महेंद्र वर्मा, एम पी फॉर पल्लवा, एंड पुनई इज अर्जेंट, मतलब इंपॉर्टेंट टू स्पीक. सो एम पी पुनई भी शॉर्ट में बुला सकते हैं इफ़ यू लाइक. सो वो बोलता है इज अ फाइन ब्रीड ऑफ कैट, जस्ट लुक एट हिज फर, एकदम लायन जैसे फर है. हाय हाय, लायन जैसे फर लग रहे थे उसको. सो मृदु वॉज ऑल्सो क्वाइट सरप्राइज बाई द नेम, एंड शी वॉज लाइक सोच ही रही होगी क्या क्या ये है, मतलब ऐसा कोई नाम रखता है. ही कॉन्कोटेड अ स्टोरी बिहाइंड द नेम ऑफ द किटन. फिर उसने पूरी एक हिस्ट्री बता दी किटन के स्टोरी के पीछे, मतलब नेम के पीछे पूरी एक हिस्ट्री स्टोरी बता दी. इट टोल्ड दैट अ किटन इज अ डिसेंडेंट. वॉट इज द मीनिंग ऑफ डिसेंडेंट? द मीनिंग ऑफ फैमिली, अ पार्ट ऑफ अ फैमिली. ठीक है, एक फैमिली, अ बिलोंगिंग बोल लो, तो फैमिली है, एक फैमिली है. जैसे हम बोलते हैं ना लायंस एंड टाइगर्स आर बिलोंगिंग टू कैट फैमिली, द सेम वे फैमिली ऑफ पल्लवा लायन. पल्लवा लायन वॉज द एम्ब्लेम ऑफ पल्लवा डायनेस्टी. हिस्ट्री में ऐसा पढ़ते हैं, और रवि ने कुछ ज़्यादा ही हिस्ट्री की किताब पढ़ ली थी. ही हैड सीन एट महाबलीपुरम, सो ही हैड वंस गॉन टू महाबलीपुरम फॉर पिकनिक, एंड वहीं उसने स्टैचूज वगैरह देखी थी. तो उसे पता था कि ये जो कैट है, उसको ऐसा लगता था ये कैट है ना, इट इज़ अ फैमिली मेम्बर, वही एक ब्रीड है ऑफ पल्लवा लायन. पल्लवा लायन वॉज द एम्ब्लेम ऑफ पल्लवा डायनेस्टी. तो क्योंकि रवि ने इतनी ज़्यादा हिस्ट्री पढ़ ली, आपको भी हिस्ट्री पढ़नी पड़ेगी, क्योंकि हिस्ट्री वाले इस चैप्टर में से यही इस पैसेजेस में से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि पल्लवा डायनेस्टी का एम्ब्लम क्या था, या रवि क्या सोच रहा था उसके बारे में, एंड ऑल. ही फर्दर एडेड दैट इट वॉज अ डिसेंडेंट ऑफ महाबलीपुरम ऋषि कैट. एक ऋषि कैट थी, एंड ही केप्ट ऑन एडिंग दैट कैट्स आर वर्शिप्ड इन एंशियंट इजिप्ट. He had admiration for himself during the conversation. मतलब उसको भी लग रहा था मैं तो किसी को कुछ सिखा रहा हूँ, बड़ी सी बात. देखो कन्वर्जेशन यहाँ दिखाते हैं.
Well, when our class went to Mahabalipuram, I saw a statue of this Thathas. What is the meaning of Thatha? Thatha means grandfather in Tamil. So, बोलते हैं मैं जब महाबलीपुरम गया था तो मैंने इसके थाथा मतलब इसके दादा के दादा के दादा के दादा के दादे का दादा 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 का दादा का स्टैचू देखा था. Fact is, Mahendran here is descended from that. Descendant means comes from the same family. मैंने बताया जैसे from that very same ancient cat. उसी ancient cat की family से ये belong करता है. A close relative scientifically. Speaking of none other than a lion. The Pallava lion emblem of the Pallava dynasty. तो वो ऐसा बताता है. रवि वेंट ऑन वॉकिंग अराउंड द बिटर बेरी बुश वेविंग अप एंड डाउन. हिज आईज वर स्पार्कलिंग एंड ही वॉज एडमायरिंग हिमसेल्फ वाइल यू नो वाइल टेलिंग द एंटायर स्टोरी. दिस कैट इज अ डिसेंडेंट ऑफ नन अदर देन द महाबलीपुरम ऋषि कैट. And if I may just remind you, they worshipped cats in ancient Egypt. Now, descendant means from being from the same family. यहाँ भी लिखा है मैंने. So, well, one of the descendants of that cat goddess was a stowaway in one of the Pallava ship, and his descendant was the Mahabali Puram Rishi cat, whose descendant is a stowaway. मतलब इसका क्या मतलब होता है? Someone who hides himself herself in a ship or a aircraft. मतलब he or she wants to travel unnoticed. किसको पता नहीं चलना चाहिए कि वो travel कर रहा है, इसलिए वो अपने आप को hide करता है. अब वो hide करता है, इसी को बोला जाता है stowaway. अब क्या होता है कि वो बताता है कि you know one of the descendant of that cat goddess मतलब you know cat की जो देवी होती है वो descendant में belonging from the same family was a, तो वो जा रही थी secretly in Pallava ships. ठीक है. और फिर उसका जो descendant था was the Mahabalipuram Rishi cat. जो उसका descendant उसका family member क्या था? ये था. and जिसका descendant क्या है और उसी ऋषि कैट का descendant family member क्या है? हमारा ये कैट. इसका नाम क्या था? आई फॉरगॉट. आई हैव यू नो आई हैव अ बैड डिसीज ऑफ फॉरगेटिंग नेम्स. तो नेम वाज महेंद्रन. तो अब क्या हुआ कि महेंद्रन भी मतलब ही वाज यू नो शार्पिंग हिज क्लॉज फ्रॉम द कोकोनट शेल. और फिर धीरे धीरे एक क्रीप सी आवाज़ एकदम एक यक्की आवाज़ आने लगी. एंड देन जो महेंद्रन कैट था ना वो भी डर गया. सोचो इतनी ख़राब आवाज़ थी, कैट डर गया. और आवाज़ क्या थी? लल्ली वॉज प्लेइंग म्यूजिक. ठीक है, जिसने अभी तक म्यूज़िक ढंग से सीखा नहीं था. एंड शी वॉज एक्चुअली प्लेइंग म्यूज़िक. तो वो म्यूज़िक प्ले कर रही थी और उसने ढंग से अभी म्यूज़िक सीखी नहीं थी. सो गाइस, अब आगे की जो स्टोरी है वो आपके पार्ट टू पे होती है कि पार्ट टू में आगे क्या होता है. तो मैं आपको पार्ट टू की जो स्टोरी है वो ऑब्वियसली हम लोग कब देखेंगे? हम लोग वो देखने वाले हैं पार्ट टू सेशन में. तो अभी के लिए आई हैव टू से बाय टू यू गाइस. पार्ट टू सेशन में इस स्टोरी का पार्ट टू देखेंगे. थोड़ी लंबी स्टोरी है, इसे एक्सप्लेन करने में थोड़ा टाइम लगा. तो अभी तो ऑलमोस्ट 22 मिनट्स का सेशन हो गया है. पार्ट टू में हम लोग बाकी का पार्ट देख लेंगे. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में. टिल देन टेक केयर, टाटा एंड बाय बाय. एंड बिफोर गोइंग आई हैव समथिंग टू रिमाइंड यू ऑफ. सो वेट, आई विल रिमाइंड इट टू यू. हाँ गाइस, सो दिस इज व्हाट आई वांटेड टू रिमाइंड यू ऑफ. तो आप यू कैन ज्वाइन मी ऑन टेलीग्राम. ठीक है, टेलीग्राम पे जाके आप मुझे ज्वाइन कर लो, क्योंकि टेलीग्राम पे आपको सारा स्टडी मटेरियल अवेलेबल करा दिया जाएगा. मिलता है नेक्स्ट वीडियो में. टिल देन टेक केयर, टाटा एंड बाय बाय. लव यू ऑल.